सुप्रभात अप्पिका जी और मेरे प्रिय दोस्तों। मेरा नाम रियांश कौशल है। मैं यूकेजी कक्षा का छात्र हूँ। आज मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ छोटी चिड़िया। छोटी सी चिड़िया डाल पर बैठी फुदक फुदक कर मुझे लुभाती, उड़ती फिरती डाली डाली ची ची करके शोर मचाती। नील गगन में जब वो उड़ती बादल से भी बातें करती। ये छोटी सी चिड़िया रानी करती है अपनी मनमानी। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।